देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। राज देन कहि दीन बनो, मोहिन दो दुख लेसु। तुम बिनु भरतहि भूपति, प्रचहि प्रचंड कलेसु। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। राज देने को कहकर वन दे दिया, उसका मुझे लेस मात्र भी दुख नहीं। दुख तो इस बात का है कि तुम्हारे बिना भरत को, महाराज को और प्रजा को बड़ा भारी क्लेश होगा। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। जो केवल पितु आय सुताता, तो जनि जाहु जानि बड़ी माता। जो पितु माति कहु बन जाना, तो कानन सत अवध समाना। हे तात, यदि केवल पिताजी की ही आज्ञा हो तो माता को पिता से बड़ी जानकर वन को मत जाओ। किंतु यदि पिता माता दोनों ने वन जाने को कहा है, तो वन तुम्हारे लिए सैकड़ों अयोध्या के समान है। पितु वन देव मातु वन देवी, खग मृग चरण सरोरुह सेवी। अंतहु उचित नृपहि बन बासु, बै बिलो के यहोहि रासु। वन के देवता तुम्हारे पिता होंगे और वन देवियां माता होंगी। वहाँ के पशु पक्षी तुम्हारे चरण कमलों के सेवक होंगे। राजा के लिए अंत में तो वनवास करना उचित ही है। केवल तुम्हारी सुकुमार अवस्था देखकर हृदय में दुख होता है। बड़ भागी बनु अवधय भागी, जो रघुवंश तिलक तुम त्यागी। जो सुत कहूँ संग मोहि लेहु, तुम्हारे हृदय होई संदेहु। हे रघुवंश के तिलक, वन बड़ा भाग्यवान है और यह अवध अभागी है जिसे तुमने त्याग दिया। हे पुत्र, यदि मैं कहूँ कि मुझे भी साथ ले चलो, तो तुम्हारे हृदय में संदेह होगा कि माता इसी बहाने मुझे रोकना चाहती है। पूत परम प्रिय तुम सब ही के, प्राण प्राण के जीवन जी के। ते तुम कहूँ मातु बन जाओ, मैं सुनि बचन पैठ पछताऊँ। मैं सुनि बचन पैठ पछताऊँ। हे पुत्र, तुम सभी के परम प्रिय हो, प्राणों की प्राण और हृदय के जीवन हो, वही प्राणधार। तुम कहते हो कि माता मैं वन को जाऊं, और मैं तुम्हारे वचन को सुनकर बैठी पछताती हूँ। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। यह विचार नहीं करऊँ हठ, झूठ स्नेह बढ़ाई। मानि मातु करनाथ बलि, सुरति विसर्जन जाय। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। यह सोचकर झूठा स्नेह बढ़ाकर मैं हट नहीं करती। बेटा मैं बलैया लेती हूँ। माता का नाता मानकर मेरी सुध भूल न जाना। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। देव पितर सब तुमहि गोसाई, राखहु पलक नयन की नाई। अवधि अम्बो प्रिय परिजन मीना, तुम करुणा कर धर्म धुरीना। हे गोसाई, अब देव और पितर तुम्हारी वैसे ही रक्षा करें जैसे पलकें आँखों की रक्षा करती हैं। तुम्हारे वनवास की अवधि 14 वर्ष जल है। प्रियजन और कुटुंबी मछली हैं। तुम दया की खान और धर्म की धुरी को धारण करने वाले हो। अस विचारि सोई करहूँ पाई, सबहि जियत जहि भेटहूँ आई। जाहु सुखे न बनहि बलि जाऊ, कहि अनाथ जन परिजन गाऊ। ऐसा विचार कर वही उपाय करना जिसमें सबके जीते जी तुम आ मिलो। मैं बलिहारी जाती हूँ। तुम सेवकों, परिवार वालों और नगर भर को अनाथ करके सुखपूर्वक वन को जाओ।
सब कर आज सुकृत फल बीता, भयं कराल काल विपरीता। बहुविध बिलपि चरण लपटानी, परम अभागिन आपु ही जानी। आज सबके पुण्यों का फल पूरा हो गया, कठिन काल हमारे विपरीत हो गया। इस प्रकार बहुत विलाप करके और अपने को परम अभागिनी जानकर माता श्री रामचंद्र जी के चरणों में लिपट गई। दारुण दुसह दाहुर व्यापा, बरनिन जाय बिलाप कलापा। राम उठाई मातुर लाई, कहि मृदु बचन बहुरि समुझाई। हृदय में भयानक दुसह संताप छा गया। उस समय के बहुविधि विलाप का वर्णन नहीं किया जा सकता। श्री रामचंद्र जी ने माता को उठाकर हृदय से लगा लिया और फिर कोमल वचन कहकर उन्हें समझाया। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। समाचार तेहि समय सुनी, सिय उठ अकुलाय जाई। असुपद कमल जुग बंदी बैठ सिरुनाई। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। इसी समय यह समाचार सुनकर सीता जी अकुला उठी और सास के पास जाकर उनके दोनों कमलों की वंदना कर सिर नीचा करके बैठ गई। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होई सुखारे। दीनी आशीष सासु मृदु बानी, अति सुकुमारी देखि अकुलानी। बैठी नमित मुख सोचति सीता, रूप राशि पति प्रेम पुनीता। सास ने कोमल वाणी से आशीर्वाद दिया। वे सीता जी को अत्यंत सुकुमारी देखकर व्याकुल हो उठी। रूप की राशि और पति के साथ पवित्र प्रेम करने वाली सीता जी नीचा मुख किए बैठी सोच रही हैं। चलन चाहत बन जीवन नाथो, कहि सुकृति सन होहि साथो। की तनु प्राण की केवल प्राणन, विधि कर तब कछु जाय न जाना। जीवन नाथ प्राणनाथ वन को चलना चाहते हैं, देखें किस पुण्यवान ने उनका साथ होगा। शरीर और प्राण दोनों साथ जाएंगे या केवल प्राण ही इसका साथ होगा। विधाता की करनी कुछ जानी नहीं जाती। चारु चरण नख लेखति धरनी, नूपुर मुकुर मधुर कवि बरनी। मनहु प्रेम बस बिनती करही, हम ही सिय पद जन परिहरही। सीता जी अपने सुंदर चरणों के नखों में धरती कुदेर रही हैं। ऐसा करते समय नूपुरों का जो मधुर शब्द हो रहा है, कवि उसका इस प्रकार वर्णन करते हैं कि मानो प्रेम के वश होकर नूपुर यह विनती कर रहे हैं कि सीता जी के चरण कभी हमारा त्याग ना करें। अंजु बिलोचन मोचति बारी, बोली देखी राम महतारी। तात सुनहु सिय अति सुकुमारी, सास ससुर परिजन ही प्यारी। देवी पूजी पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। सीता जी सुंदर नेत्रों से जल बहा रही हैं। उनकी यह दशा देखकर श्री राम जी की माता कौशल्या जी बोली, हे ता सुनो, सीता अत्यंत ही सुकुमारी तथा सास ससुर और कुटुंबी सभी को प्यारी हैं। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। पिता जनक भूपाल मनी, ससुर भानुकुल भानु। पति रवि कुल कैरव विपिन, विदुगुण रूप निधान। देवी पूजी पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। इनके पिता जनक जी राजाओं के शिरोमणि हैं, ससुर सूर्यकुल के सूर्य हैं और पति सूर्यकुल रूपी कुमुद वन को खिलाने वाले चंद्रमा तथा गुण और रूप के भंडार हैं। देवी पूजी पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। मैं पुण्य पुत्र वधु प्रिय पाई, रूप रास गुणशील सुहाई। नयन पुतर कर प्रीति बढ़ाई, राख्यं प्राण जान की हिलाई। फिर मैंने रूप की राशि, सुंदर गुण और शील वाली प्यारी पुत्र वधु पाई है। मैंने जानकी को आंखों की पुतली बनाकर इनसे प्रेम बढ़ाया है और अपने प्राण इसमें लगा रखे हैं।
कल्प बेल जिम बहुविध लाली, सींची स्नेह सलिल प्रतिपाली। फूलत फलत भयउ विधि बामा, जानिन जाय काह परिणामा। इन्हें कल्पता के समान मैंने बहुत तरह से बड़े लाड़ चाव के साथ स्नेह रूपी जल से सींच कर पाला है। अब इस लता के फूलने फलने के समय विधाता वाम हो गए, कुछ जाना नहीं जाता कि इसका क्या परिणाम होगा। पलंग पीठ तज गोद हिंडोरा, सियन दीन पगु अवनि कठोरा। जियन मूरि जिम जोगवत रहूं, दीप बाति नहीं टारन कहूं। सीता ने पलंग के ऊपर गोद और हिंडोले को छोड़कर कठोर पृथ्वी पर पैर नहीं रखा। मैं सदा संजीवनी जड़ी के समान सावधानी से इनकी रखवाली करती रही हूँ, कभी दीपक की बत्ती हटाने को भी नहीं कहती। सोई सिय चलन चहति बन साथा, सुकाह होई रघुनाथा। चंद किरण रस रसिक चकोरी, रवि रुख नयन सकई की मिजोरी। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। वही सीता अब तुम्हारे साथ वन चलना चाहती हैं। हे रघुनाथ, उसे क्या आज्ञा होती है। चंद्रमा की किरणों का रस अमृत चाहने वाली चकोरी सूर्य की ओर आंख किस तरह मिला सकती हैं। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। करके हर निश्चर चरहि, दुष्ट जंतु बन भूर। विष बाटिका किसोह सुत, सुभग संजीवनी मूरी। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। हाथी सिंह राक्षस आदि अनेक दुष्ट जीव जंतु वन में विचरते रहते हैं। हे पुत्र, क्या विषय की वाटिका में सुंदर संजीवनी बूटी शोभा पा सकती है। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। बन हित कोल किरात किशोरी, रचि बिरंचि विषय सुख भोरी। पाहन कृम जिम कठिन सुभाऊ, तिनहि कलेसुन कानन काऊ। वन के लिए जो ब्रह्मा जी ने विषय सुख को न जानने वाली कोल और भीलों की लड़कियों को रचा है, जिनका पत्थर के कीड़े जैसा कठोर स्वभाव है, उन्हें वन में कभी क्लेश नहीं होता। कहता पसतीय कानन जोगो, जिन तप हेतु तजा सब भोगु। सिय बन बसी तात के ही भांति, चित्र लिखित कपि देखि डराती। अथवा तपस्वियों की स्त्रियां वन में रहने योग्य हैं, जिन्होंने तपस्या के लिए सब भोग तज दिए हैं। हे पुत्र, जो तस्वीर के बंदर को देखकर डर जाती, वे सीता वन में किस तरह रह सकेंगी। सुर सर सुभग वनज वनचारी, डाबर जोग की हंस कुमारी। यस विचार जस आयस होई, मैं सिख देव जानकी सोई। देव सरोवर के कमल में विचरण करने वाली हंसनी क्या गड़ैयों तलैयों में रहने के योग्य है। ऐसा विचार कर जैसे तुम्हारी आज्ञा हो, मैं जानकी को वैसी ही शिक्षा दूं। जो सिय भवन रहें कह अम्बा, मोहि कहम होई बहुत बहुत अवलंबा। सुनि रघुबीर मातु प्रिय बानी, शील स्नेह सुधा जनुसानी। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। माता कहती हैं, हे सीता, घर में रहे तो मुझको बहुत सहारा हो जाए। श्री रामचंद्र जी ने माता की प्रिय वाणी सुनकर जो मानो शीतल और स्नेह रूपी अमृत से सनी हुई थी, कहि प्रिय बचन विवेकमय, कीन्हि मातु परितोष। लगे प्रबोधन जानकी, प्रगति विपिन गुण दोष। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे।
विवेकमय प्रिय वचन कहकर माता को संतुष्ट किया। फिर वन के गुण दोष प्रकट करके वे जानकी जी को समझाने लगे। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे।